ये छोटी बच्ची कॉरिडोर में बहुत ज्यादा रो रही होती, तभी उसकी मम्मी देखती है, उसकी आंसू पूछती है और पूछती है क्या हुआ, तो ये बताती है कि मैं गेम खेल रही थी, तभी हमारे भैया और उन्होंने मेरा फोन छू लिया, ये बहुत ज्यादा रो रही थी। तो फिर मम्मी पहुंच जाती है कबाड़ खाने, जहाँ पे ये लोग सबसे पहले जादुई गुड्डा देखते हैं, लेकिन वो किसी काम का नहीं था तो उसको वहीं पे रख देते हैं। फिर मम्मी ड्रैगन वाली चप्पल देखती है, लेकिन वो चप्पल भी किसी काम की नहीं थी तो उसे भी रख देती है। फिर ये लोग बहुत ढूंढते हैं और मिल जाता है बॉम्ब, जहाँ से बहुत सारे बॉम्ब में से एक बॉम्ब सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर ये भैया को सबक सिखाने के लिए निकल जाते हैं और पहुंचते जहाँ पे भैया गेम खेल रहा था, तो उसकी मम्मी समझाने लगती है, लेकिन भैया समझता नहीं। आगे क्या हुआ जानने से पहले अगर आप भी अपने पापा को सुपर हीरो मानते हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो। मम्मी बॉम्ब कुक करती है और भैया के पिछवाड़े के नीचे रखती, जैसे ही बॉम्ब फटता भैया एकदम से डर जाता है और फोन वहीं छोड़ के भाग जाता है।